बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद और आप देख रहे हैं सईद सॉल्यूशन यूट्यूब चैनल। दोस्तों क्या हाल है? उम्मीद करता हूं कि सब खैर और आफियत से होंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं दो टॉपिक कवर करने जा रहा हूं, जिसमें एक होगा मार्केट से मिलने वाली दो जंबो साइज़ की रेफ्रिजरेटर, जो कि एक है डॉलेंस का 91999 और दूसरा है हायर का 438 मॉडल। तो इन दोनों रेफ्रिजरेटर्स को हम कंपेयर करेंगे, इनकी प्राइस को कंपेयर करेंगे और मैं मेयरिंग टेप की मदद से आपको इसकी साइज़ बताऊंगा, इसकी हाइट कितनी है, विड्थ कितनी है, फ्रीज़र की साइज़ क्या है। तो आज की वीडियो में सिर्फ हम बात करेंगे हायर की 438 मॉडल और डॉलेंस की 91999 के बारे में। मैं कोशिश करूंगा कि मेरी अगली वीडियोस में मैं हायर के बाकी मॉडल्स जो कि 398, 368, 336, 306, 276, 246 और 216 की भी बात करूं, और उसके अलावा बाकी ब्रांड्स की भी, ताकि आप जब भी मार्केट जाएं तो आपका मॉडल्स के हवाले से कॉन्सेप्ट क्लियर हो। आपको पता होना चाहिए, आप जिस भी ब्रांड की रेफ्रिजरेटर या कोई भी मशीन वगैरह ख़रीदें तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कितने मॉडल्स आते हैं, क्योंकि शॉप के ऊपर आप इतनी तहकीक नहीं कर सकते। अगर घर बैठे आप सारी तफसील आपको मालूम होगी तो शॉप पर आपको कम से कम वक्त लगेगा और अच्छे से अच्छी चीज़ आप अपनी पसंद की परचेज़ कर सकते हैं। दूसरा जो हमारा टॉपिक होगा दोस्तों, वो इस डिजिटल पैनल के बारे में होगा कि इस डिजिटल पैनल की थर्मोस्टेट की सेटिंग और एक नाब वाले थर्मोस्टेट की सेटिंग में क्या फ़र्क है। तो इस फ़र्क को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले जो बात करते हैं दोस्तों, वो हम इस टर्बो कूलिंग के हवाले से बात करते हैं। ये टर्बो आपको इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर दोनों मॉडल्स में मिलेगा और इसमें 2000 रुपये का फ़र्क होगा। ठीक है, टर्बो वाले का 2000 रुपये रेट ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर 438 मॉडल के 3 फ्रिज पड़े हुए हैं। इन तीनों की आपको मैं डिटेल बताता हूँ। जिस तरह ये आप देख रहे हैं, पहला जो कि डिजिटल पैनल के साथ है और ये दूसरा जो देख रहे हैं ये बग़ैर डिजिटल पैनल के है। और प्राइस की बात करें दोस्तों, तो ये डिजिटल पैनल वाला आपको मिलेगा 64,000 के करीब, और ये जो नॉन डिजिटल पैनल का है, ये जो टर्बो कूलिंग वाला मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको मिलेगा 61,000 रुपये का। अच्छा, बेहतर ये होगा कि आप एक कागज़ और कलम ले लें, क्योंकि अब मैं इसकी साइज़ भी बताने जा रहा हूँ तो आपके लिए इजी हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद हम बात कर लेते तो दोस्तों इस नॉब की। तो याद रखें, ये नॉब जो हमारी मैनुअली हम जिसको सेट करते हैं, ठीक है, इसमें ये 0 के बाद जो 1 नंबर है ये इसकी कम से कम कूलिंग है, 2 नंबर ज़्यादा है, 3 नंबर उससे ज़्यादा है, 4, 5 और 6 उससे ज़्यादा है। मतलब इसकी 7 नंबर की जो कूलिंग है वो हाईएस्ट कूलिंग की तरफ जाएगा, जिसको हम मैनुअली सेट करते हैं। ठीक है, ये याद रखिएगा। और जो डिजिटल पैनल में जो सेटिंग है तो उसकी 7 नंबर कम से कम सेटिंग होगी। अच्छा, यहाँ पर आकर कंज्यूमर गलती करता है, वो इसको 7 को फुल समझता है, हालांकि वो फुल नहीं होती है, जिसकी वजह से उसको शिकायत होती है कि फ्रिज अपना टेम्परेचर पूरा नहीं कर रही है। अच्छा, इसके कंट्रोल पैनल की सेटिंग की वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देता हूँ। तो कंट्रोल पैनल वाली जो आप देख रहे हैं, इसकी 1 नंबर पे फुल सेटिंग होगी, 7 नंबर पे कम से कम सेटिंग होगी। और इसी तरह से नॉब वाले की 7 फुल सेटिंग होगी, ज़्यादा सेटिंग होगी, और नंबर 1 पे अगर रखेंगे तो कम से कम होगी। अच्छा, ये इसका तीसरा मॉडल है जो कि ये मेटल बॉडी में है और इसमें टर्बो नहीं है। अच्छा, शेल्फ़ की बात करें तो शेल्फ़ इसमें ये जाली वाले लगे हुए हैं, जो पुराने आपने पहले भी देखे होंगे, लेकिन है ये 5 वे एवापोरेटर में। और उसके अलावा इसकी जो कीमत की बात करें तो ये 52,000 रुपये के, जैसा कि अभी देख रहे हैं कि इसमें टर्बो नहीं है और ये पुराने मॉडल का इसमें थर्मोस्टेट नॉब है। तो उम्मीद है कि यहाँ तक बात आपके समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं दोस्तों हायर की 438 मॉडल के साइज़ की। तो ओवरऑल इसकी जो साइज़ है डोर से मैंने ली है वो 26 इंच इसकी विड्थ है और 68 इंच इसकी हाइट है। और अगर फ्रीज़र की बात करें तो 20 इंच इसकी हाइट है फ्रीज़र की और 20 इंच ही विड्थ है और 17 इंच इसकी डेप्थ है, मतलब गहरा जो अंदर की साइड पे है। ठीक है, उसी तरीके से अगर नीचे वाले पोर्शन की बात करें तो 22 इंच इसकी विड्थ है और 42 इंच इसकी हाइट है और इसी तरह 18.5 इंच इसकी डेप्थ है नीचे वाले पोर्शन की। तो बेहतर होगा कि इस डेटा को आप अपने पास नोट कर लें, क्योंकि अब मैं जब डॉलेंस की साइज़ बताने जाऊंगा तो आपको कंपेयर करने में आसानी होगी। अब थोड़ी सी डिटेल दे दूं दोस्तों इस 91999 डॉलेंस के फ्रिज के हवाले से। तो इसमें जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि ये 70 प्लस है, जो कि इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ है।
और इसके साथ ही एक और फ्रिज पड़ा हुआ है जो कि एवेंटी के नाम से है, जो कि नॉन इन्वर्टर है। अच्छा, बाकी इसकी साइज़ में कोई फ़र्क नहीं है, इसके अंदर के मटेरियल में, मतलब टर्बो में, इसके ग्लास शेल्फ में और साइज़ में किसी किस्म का फ़र्क नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का फ़र्क है। कीमत में दोस्तों अगर आप एवेंटी प्लस की बात करें तो वो आपको मिलेगा 80,000 रुपये का, और जो खाली एवेंटी है नॉन इन्वर्टर वो आपको मिलेगा 68 का। और अब इसकी साइज़ की बात की जाए दोस्तों, तो जो फ्रंट डोर से मैंने ली है वो 30.5 इंच इसकी विड्थ है और 68 इंच इसकी हाइट है। अच्छा, फ्रीज़र की बात करें तो 24 इंच इसकी विड्थ है और 17.5 इंच इसकी हाइट है और 19 इंच इसकी डेप्थ है। और अगर नीचे वाले पोर्शन की बात करें दोस्तों तो 26 इंच इसकी विड्थ है, 42.5 इंच इसकी हाइट है और 20 इंच इसकी डेप्थ है। तो उम्मीद है कि ये सारी डेटा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हुई होगी। इसके अलावा ये फ़ाइनल रिज़ल्ट आपके सामने है, जिसमें अभी आप कंपेयर कर सकते हैं। राइट साइड पे एक फ्रिज है, लेफ़्ट साइड पे दूसरी फ्रिज है, तो इसकी कीमत और सारी डेटा आप देख सकते हैं ताकि आपके लिए और भी ज़्यादा आसानी हो। तो आज की वीडियो यहाँ तक थी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।